हेलो गाइस, मेरा नाम जतिन है और मैं मैकबुक रिपेयर से रिलेटेड वीडियोस आपके लिए यूट्यूब पे पोस्ट करता हूँ ताकि आपको थोड़ा अवेयरनेस आए कि लैपटॉप रिपेयर एक्चुअली में लैपटॉप रिपेयर में होता क्या है। और आज ऐसा ही एक उलझा हुआ केस है। इंटरेस्टिंग तो नहीं है, उलझा हुआ है। ऑलरेडी कस्टमर कहीं पे दिखा चुके हैं, उन्होंने मेरे हिसाब से कुछ एस्टिमेट दिया है जो कि कस्टमर के बजट से बाहर था, या फिर कस्टमर को ठीक नहीं लगा। उनको लगा कि हाँ, ये थोड़ा ज़्यादा एस्टिमेट दे रहे हैं, वो एक्चुअली में कुछ ज़्यादा एस्टिमेट दे रहे थे। तो ऐसा कुछ परेशान होने के बाद वो हमारे पास आए हैं। बोर्ड का पार्ट नंबर 820-01041। तो मॉडल नंबर इसका होगा A1990। 15 इंच मैकबुक प्रो है। 2018-2019 बहुत ज़्यादा सेल आउट हुई थी कॉर्पोरेट वर्ल्ड में। इसने हल्का मचाया था उस टाइम पर। 15 इंच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस बेस्ड मशीन थी ये। तो अगर फिजिकल अपीयरेंस से देखो तो राइट साइड में नॉर्मल ठीक है, कुछ कुछ दिख रहा है, फ्लक्स के निशान हैं, बट बीच में सेंटर में कुछ भी नहीं है। स्क्रीन प्रिंटर साफ है, यहाँ पर भी सच कोई फ्लक्स या रिवर्क का निशान नहीं दिख रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा फ्लक्स दिख रहा है मेरे को, कुछ है शायद से, देखना पड़ेगा क्या है क्यों है। ओके, उसके बाद बैटरी चार्जिंग तक कुछ नहीं था। यहाँ पर हो रखा है जैसे किसी ने शॉर्टिंग निकालने के लिए कुछ करा हो। यहाँ और यहाँ टेस्टिंग पॉइंट पर कुछ लगाया हो शायद। ओके, और लेफ्ट साइड की तरफ चलें तो इधर हल्का सा कोरोजन है। यहाँ पर देख सकते हैं फ्लक्स के निशान हैं, इधर हमारे फ्लक्स के निशान हैं। ओके, क्लीन, इधर बोर्ड क्लीन है, कोई फ्लक्स के निशान नहीं है। इधर थोड़ा फ्लक्स के निशान है। और मेन इशू पे आ जाते हैं। अब यहाँ पर दिख रहा है कि क्लीनिंग हुई है, अच्छी खासी क्लीनिंग हुई है। और जैसे कि देख सकते हैं हमारा जो पावर मैनेजमेंट है फिजिकली डैमेज भी दिख रहा है हमें। और यहाँ पर शोल्डर बॉल बाहर आ रही है, देख सकते हैं। ठीक है, और SSD वगैरह सब कुछ यहाँ पर भी फ्लक्स है, पता नहीं क्यों है। तो बेसिक रिपेयर से स्टार्ट करते हैं। बेसिक पहले सारी मेजरमेंट्स ले लेते हैं अपनी। ठीक है, सबसे पहले आते हैं हम वोल्टेज इन विन पे। ओके, विन की वैल्यू बिल्कुल ठीक है। इसके बाद आते हैं बेसिक 3v3 RTC पे। एंड RTC हमारी शॉर्टेड टू ग्राउंड है। ओके, RTC मतलब 3 वोल्ट हमारी RTC की डाउन है। वो ऑब्वियस सा रीज़न है मेरे हिसाब से, ये होना चाहिए उसमें हमारा PMU को जो असॉल्ट हुआ है फिज़िकली, वो उसका रीज़न होगा, आई एम श्योर। अब आते हैं हम अपनी SSD पे। SSD की वैल्यू ठीक है, 2.5 रेल ही मेनली हमारी शॉर्टेड टू ग्राउंड होती है। SSD ठीक है, इसकी वैल्यू थोड़ी और ऊपर होनी चाहिए थी, 1.8। ठीक है, थोड़ी सी और वैल्यू हाई होनी चाहिए, हाई साइड पर होनी चाहिए थी, बट वो डिपेंड भी करता है कि आपकी SSD कौन सी उसकी यूज़ रखी है इसमें। SSD TSB 427, दैट मीन्स 3227, दैट मीन्स कि 512 GB वेरिएंट है। इसमें पावर प्लग इन भी नहीं करूँगा मैं। ठीक है, सबसे पहले ये देखना चाहूँगा ये टेस्टिंग पॉइंट किस चीज़ का है। क्या ये शॉर्टेड है? नो, ये शॉर्टेड नहीं है। ओके, आते हैं अपने मेजर इशू पे जो कि है हमारा PMU। इस PMU के साथ तो मैं इस पर पावर प्लग इन नहीं करूँगा, ऑल्दो कस्टमर को चुका होगा। अभी इसमें इनिशियली क्या इशू था वो मेरे को नहीं आइडिया है। तो सबसे पहले तो हमारा काम ये रहेगा PMU रिमूव करने के बाद सारी T2 की लाइंस चेक करना, क्या उसमें कोई इशू तो नहीं है। काफ़ी लो मेल्ट शोल्डर यूज़ हुआ है।
लेट्स चेक TP3 RTC की हमारी शॉटिंग क्लियर हुई क्या? नो, अभी भी शॉर्टेड टू ग्राउंड है। लेट्स चेक फॉर 1.8 पावर लाइन जो कि मेरी यहाँ पर होगी 1.8 ठीक है। ओके, तो अब मैं करूँगा इसमें वोल्टेज इंजेक्शन, जो कि एक बेटर आइडिया दे पाएगा मेरे को कि यहाँ पे हम किस चीज़ से डील कर रहे हैं। चेंज करनी होगी। तो वोल्टेज इंजेक्ट करेंगे हम यहाँ पे। करते हैं पावर 1 एम्प करंट कंजप्शन आ रहा है। थ्री एम्प्स, हाफ वोल्ट पे 4 एम्प करंट कंजप्शन आ रहा है हमारे। पीछे की तरफ शूटिंग इसमें वन वोल्ट पे 10 एम्प करंट ड्रॉ है, बहुत ज़्यादा करंट ड्रॉ आ रहा है। मेरा गैस यही है कि इसमें मेरा गैस है कि इसमें TPS 62180 ही फॉल्ट पे है, या फिर इसके नीचे ब्रिजिंग कर रखी है। इसी के नीचे ब्रिजिंग हो रखी है, तो इसको भी हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर भी
मैं इसका भी भरोसा नहीं कर सकता। हाँ स्क्रीन केबल से बंद करना। ये तो ओरिजिनल है। ओके, अब हमारी जो डायोड रीडिंग है नॉर्मल हो गई है। चेक फॉर 1.8 तो ठीक ही थी पहले से वैसे। 1.8 की पावर लाइन ठीक ही थी हमारी। अब मैं इसमें पावर प्लग इन कर सकता हूँ। ऑल्दो मेरा PME प्लग इन नहीं है इसमें अभी के लिए, PME नहीं लगा रखा मैंने, बट स्टिल मैं चेक करना चाहता हूँ। मैं 3v3 RTC ठीक बन रही है, वो गड़बड़ है अभी। वोल्टेज माप करेंगे। लेट्स चेक फॉर VPP बस 12.2 परफेक्ट। लेट्स चेक फॉर RTC 3.37, ये भी परफेक्ट है। RTC पे भी ठीक वोल्ट आ रहे हैं, PP बस पे भी 3 वोल्ट हैं। बेसिक पावर लाइन PMU की सारी चेक कर लेता हूँ एक बार में। रेजिस्टेंस मोड पे करता हूँ। 18 7 ohms 0.5 K 27 ohms 3.9 K 25 26 ओके।
ओके, PMU प्लेस हो गया। अब कई लोग सोचेंगे यार PMU पुराना वाला भी ठीक था, तो क्यों रिप्लेस किया? मैंने उसकी इसकी हालत की वजह से रिप्लेस किया। देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे ये क्रैक्ड है इस कोने से, ये इसका लेयर पूरा डैमेज है, सिर्फ एक कॉर्नर नहीं है। ये पूरा कॉर्नर गायब है। आपको दिखाता हूँ, ये लेयर पूरा गायब है। ये लेयर पूरा गायब है, तो इट्स बेटर कि कुछ गलत हो इस PMU को प्लग इन करने से। उस डेटा का केस होता है ज़्यादातर, तो हम रिस्क नहीं लेते उस केस में। अब मैं एक बार फिर भी इसको चेक कर लेता हूँ। 2.5 ठीक है। चेक करते हैं 3.8 4.7 के। ओके, परफेक्ट। अब चेक कर सकता हूँ मैं इसमें करंट कंजप्शन क्या आ रहा है मेरा। क्या मेरे इसमें डेटा क्लॉक काम करते हैं T2 के या नहीं करते? ओके, power plugin in 3 2 and 1। ओके, सीक्वेंस ठीक है। ओके, डेटा क्लॉक भी काम कर रहा है। डेटा क्लॉक काम कर रहे हैं, दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, दिस इज डेटा एंड दिस इज क्लॉक। तो 1.8 वगैरह सारी चीज़ें काम सही कर रही हैं। मेरे को क्या लगता है कि मेरे को चेक करना है कि इस राइट साइड में कौन सी सीढ़ी खराब है। तो मेरा गैस अगर मैं करूँ तो इसमें ख़राब सामान लगा रखा है, ओके सामान रख लिया है, ख़राब सामान लगा रखा है कस्टमर एंड से। तो ये ठीक काम कर रही है। ओके, पीछे चेक करता हूँ। ये डेड है, ये काम नहीं कर रही, ये भी डेड है। ओके, तो इसमें अब मेरे को जो चीज़ रिप्लेस करनी है वो है ये वाली सीढ़ी, क्योंकि ये कम्युनिकेट नहीं कर पा रही है। मेरे साथ तो मेरे को दोनों ही हटानी पड़ेंगे यहाँ पे।
बेटर। चेक करता हूँ मैं और ओके CC1 CC2 काम कर रहे हैं। वी हैव 20 वोल्ट्स। ओके देख सकते हैं। एक बार दोबारा से प्लग इन करता हूँ। खराब है, इसी साइड में रखते हैं। प्लग इन करते हैं 3 ओके 250 to 60 मिलियन करंट ड्रॉ 19 वोल्ट्स बूस्ट हो गए हैं। बट SSD बूट नहीं हो रही है। T2 SSD को या तो रिकॉग्नाइज नहीं कर रही है या फिर ये रिकवरी मोड में। वही बातें हैं। तो करंट कंजप्शन ऊपर नहीं जा रहा, मतलब 200-300 मिलियन तक जाना चाहिए कि SSD फ्रेमवेयर को रीड कर पा रही है SSD में, सॉरी T2 फ्रेमवेयर को रीड कर पा रही है SSD में से। बट फ्रेमवेयर रीड नहीं हो रहा है अभी, एटलीस्ट अभी के लिए तो नहीं हो रहा है। EEPROM के साथ कोई छिड़कानी तो नहीं हुई है। नहीं, EEPROM के साथ कोई छिड़कानी नहीं है। लेट्स चेक फॉर 2.5 वोल्ट। वी हैव 2.5। NAND के लिए 2.5 प्रेजेंट है। एंड ये कांस्टेंट है, रीसेट नहीं हो रहा है बोर्ड। दैट मीन्स मेरा लॉजिक बोर्ड रिकवरी मोड में है। समझ है मेरा लॉजिक बोर्ड सही में रिकवरी मोड में है। इसकी हाउसिंग लेके आता हूँ। विल ट्राई टू रिवाइव फर्स्ट, और रिवाइव अगर सक्सेस नहीं होता है तो हम कस्टमर का कंसेंट लेने के बाद इसमें रिस्टोर परफॉर्म करेंगे। सबसे पहले मैं इसकी हाउसिंग लेके आता हूँ। We have an error 75, missing data volume.
error 75 जनरली मीन्स कि ये किसी अपडेट में या फिर किसी ऐसी स्टेज में शट डाउन हो गया जिस स्टेज में उसके फिल्मवेयर में डेटा रीड राइट हो रहा था, और अब ये सिर्फ और सिर्फ रिस्टोर की ही ऑप्शन रहेगा इसमें। तो पहले मेरे को एक बार कस्टमर से बात कर लेता हूँ मैं, ठीक है? 2 मिनट का टाइम दीजिए। ओके, डेटा की परमिशन ले लिए, कस्टमर को डेटा रिक्वायर्ड नहीं है। 2 बार मैंने ट्राई कर लिया रिवाइव करने का, बट एरर 75 आ रहा है और उसमें लिखा रहा है मिसिंग डेटा वॉल्यूम। दैट मीन्स T2 को उसका फिल्मवेयर नहीं मिल पा रहा है, और इसमें फिल्मवेयर रीइंस्टॉल ही करना पड़ेगा SSD के अंदर। दैट मीन्स उसको रीस्टोर करना पड़ेगा। कस्टमर डेटा रिक्वायर्ड नहीं है, अब और कोई ऑप्शन भी नहीं है। एक बार रीस्टोर ट्राई करते हैं, लेट्स सी इफ यू सक्सेस रीस्टोर। क्या लगता है कि स्टार्टिंग में इसमें इशू यही होगा कि सिस्टम रिकवरी मोड में होगा और कोई इसको ट्राई कर रहा होगा कि हाँ ये ऑन हो जाए 20 वोल्ट पास हो रहे होंगे। उसी चक्कर में PMU भी चेंज कर दिया, उसके बाद CD भी चेंज करी, TPS भी, फिर आखिर में जब ये बिल्कुल डेड हो गया तो सामान निकाल रख लिया। कुछ ऐसा हुआ होगा उसके साथ। अब इसको रिस्टोर कर रहे हैं, इंस्टॉलिंग सिस्टम। रिस्टोर तो कंप्लीट हो गया, बट स्क्रीन पर कोई डिस्प्ले नहीं आया। दैट मीन्स अभी भी इसमें बोर्ड का कुछ ना कुछ इशू है। मुझे कैसे आपको कैसे पता चलेगा इसमें रिस्टोर कंप्लीट हो गया है? मैं बताता हूँ आपको। रिस्टोर कंप्लीट हो गया और हमारा सिस्टम ऑन नहीं हुआ। दैट मीन्स कि कोई ना कोई पावर सप्लाई से रिलेटेड अभी भी इसमें इशू है। इस केस में क्या होगा, SSD सप्लाई बूट होगी। मेरे को पता ही था ये केस इतना आसान होगा नहीं कि बस रिस्टोर किया और चल गया। करंट कंजप्शन, अगर मैं इसकी करंट कंजप्शन दिखाऊँ आपको तो कुछ ऐसा आएगा। 5 वोल्ट, 20 वोल्ट्स। एंड अब ये बूटिंग स्टार्ट हो गई इसमें, जो कि पहले नहीं हो रही थी और अभी ऑन हो गया। वाह, इसका क्या मतलब?
बाहर ऑन हो गया, अंदर ऑन नहीं हुआ। हाउसिंग में कोई इशू? 110, 124, 126 वेरिएशन है तो, बट ऑफ हो गया। मे भी कुछ ब्रोकन दिखे, कुछ फिजिकल। चेक करते हैं ये पॉइंट किस चीज़ का था उस टाइम पर एक बार, कि कोई अगर इस पॉइंट पे कुछ कर रहा था तो क्या रिलेशन है इसका इसके साथ जो भी हो रहा है इसमें। It's 3v3s5। 3v3s5 परफेक्ट है। ओके, एक बार और अपना काम स्टार्ट करते हैं इस पे। सो हमारा बोर्ड ऑन होता है बट बूट नहीं होता, और मे बी वेट, मे बी दिस रिक्वायर्स अ बैटरी। चेक करते हैं, इसमें हमारी जीटी की कोर जनरेट होती है तो मे बी दिस रिक्वायर्स अ बैटरी। और जिस हाउसिंग में मैं इसको रख रहा था शायद से उसकी बैटरी ठीक ना हो। So this is the GT core, I believe. 20 volts, 135. No. हमारी जीटी कोर तो जनरेट हो नहीं रही है इसमें, ऐसा क्यों?
बार बार ऑन ऑफ करके देखा गया है इसको। एक बार सीपीयू की कंडीशन भी देख लेते हैं। ऐसा 3YY i7 8 Gen CPU, GPU कोर एक बार चेक करता हूँ मैं। ग्राफिक्स की कोर इंटेल ग्राफिक्स 3.9 1.9 2 ohms 14 ohms। ओके एक बार मैं इसको ऐसे ही कनेक्ट करके देखना चाहूँगा बोर्ड के साथ। बाहर तो कर देंगे, बाहर तो
अगर करंट कंजप्शन की बात करूँ मैं तो 20 वोल्ट्स बैटरी चार्जिंग स्टार्ट होती है, 1.5 एम तक जाता है, 2 एम तक भी जाएगा। ठीक है, फैन स्पिन भी हो रहा है और अब ये बंद हो जाएगा। तो जब इसमें बारी आती है ग्राफिक्स कोड जनरेट होने की, इंटेल ग्राफिक्स कोड, मैं एनवीडिया ग्राफिक की बात नहीं कर रहा, इंटेल एनवीडिया की, जब इंटेल की बारी आती है तो ये मशीन बंद हो जाती है। ये इशू शायद से इसमें इनिशियली होगा, शायद से, नॉट श्योर। तो उसके बाद इसको डायग्नोस करते करते, ये इस पर काम करते करते ये ऐसा हो गया होगा। इट मीन स्टार्टिंग से इसमें सिर्फ सीपीयू का ही इशू होना चाहिए मेरे हिसाब से, कि इसका सीपीयू ख़राब होगा, जिसकी वजह से इसमें स्क्रीन पर डिस्प्ले नहीं आ रहा होगा, क्लिकिंग होती होगी, फैन स्पिन स्टार्ट होता होगा और फिर ये बंद हो जाता होगा। दैट मीन्स उसको सिर्फ सीपीयू रिप्लेसमेंट की रिक्वायरमेंट थी। इसमें PMU CD ELC 180 ये सब ठीक होगा, ये सब उतार कर रख लिया गया है। ओके, तो अब पहले मैं इस अल्ट्रासोनिक क्लीन करूँगा बोर्ड को, उसके बाद अगर ये GFX कोड जनरेट हो जाती है फिर तो ठीक है। अगर फिर भी नहीं होती है, दैट मीन्स कि हमको CPUs का रिप्लेस करना पड़ेगा, उससे पहले उसको कस्टमर से हमें अप्रूवल लेना पड़ेगा उसके लिए। तो अभी के लिए मैं इतना ही रखता हूँ, इस केस को आगे कंटिन्यू करूँगा अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग के बाद। मे भी अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग से हमारा काम चल जाए, मे बी नॉट, 90% चांस तो यही है मेरे को CPU रिप्लेस ही करना पड़ेगा इसमें, बट फिर भी होप करते हैं कि कस्टमर को ज़्यादा खर्चा ना करना पड़े और उसका काम कम में हो जाए। ठीक है, मैं आपसे मिलता हूँ इससे नेक्स्ट केस, अभी अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग के बाद, उसके बाद देखते हैं क्या कर सकते हैं हम इस केस में।